बुधवार देवगढ़ जिलार आदर्श थाना वार्ड नंबर 6 रंगियागुड़ा साहि रे अभियुक्त श्री जय भगवान साहू निज घरे कफ सिरप बिक्री करुथिबारु आदर्श थाना पुलिस खबर पाई एक टीम पहुंची पाखापाखि 38 रु 40 टी नकली कफ सिरप बोतल जबत करबा सह पुलिस अभियुक्त को गिरफ्त करिछि। ए कफ सिरप मध्यरु 28 टी बोतल बैच नंबर REKSL 088 जार मूल्य 211 टंका बाकी 10 टी कफ सिरप बोतल बैच नंबर EL25349 जार बोतल प्रति मूल्य 175 टंका रही। ए कफ सिरप रे अनेक गुड़िए क्षतिकारक रासायनिक पदार्थ मिश्रण कर प्रस्तुत करा जाउछि। एपरि नकली कफ सिरप कारबार देवगढ़ जिले में प्रथम घटना देखा मिली। सदर थाना अधिकारी कहवा कथा ए कफ सिरप रैकेट केउ पर्यंत लंबी पुलिस तदंत जारी रही। पुलिस अभियुक्त नाम एक मामला रुजु कर कोर्ट चालाण करिछि। गोटे लोक कफ सिरप बिकुची बेआईन भाव तापर से सोर्स हिसाब से आम स्टाफ पठे पठेला खबर पाई जाकि देखिले पाखु 38टा कफ सिरप जो कोडेन फॉस्फेट ये होची जोटा कि इलीगल सी कागज भी देखी पारानी ताठू जबत होकर डिटेन कराई आज फरवर्ड कर से केस गोटे केस NDPS केस गोटे 425 केस नंबर आज फरवर्ड कर। हाँ सीटा जेहेतु NDPS एक्ट जाऊँगी जिनसा जोटे नार्कोटिक ड्रग्स सब्सटेंस जोड़ा सब से अनुसार तार तदंत हम से अनुसार ट्रायल कर जहाँ उचित न्याय कोर्टे जहाँ कर तदंत काली गतकाली केस तो आरंभ होती तदंत आगू हम जहाँ देखा जहाँ हम। देवगढ़ देवानंद नायकों रिपोर्ट खबर ओडिशा।